क्या बॉस यहाँ कहीं आसपास ही मौजूद है? हाँ, मैं उसे महसूस कर सकता हूँ। मुझे जल्दी देखना है वो किस तरह का मॉन्स्टर है। सुई को भी देखना है। ओह, जरा इसे देखो तो। अरे अरे अरे, ये कोई मॉन्स्टर नहीं है, ये तो बीस्ट है। एस रैंक। मैंने अपनी जिंदगी में सिर्फ 3 बार ही एक वासुकी के साथ लड़ाई की है। क्या? पॉइजन फॉग। मौत? तुम ऐसी चीज के साथ पहले लड़ चुके हो क्या? मेरे पास डिवाइन प्रोटेक्शन की ब्लेसिंग है। जब तक मैं उसके काटने और जकड़ने से खुद को बचाता रहूं, तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलो आखिरकार हमारे टक्कर का कोई दुश्मन मिला है। सुई भी अपना बेस्ट देगा। मैं यहाँ इंतजार करूंगा, तुम लोग जाओ और जाकर मजे करो। साथ में चलो, तुम्हारे पास परफेक्ट डिफेंस स्किल है ना? अरे लेकिन वो बहुत डरावना है। ये नहीं सुधरने वाला। सुई, डोरा, चलो। चलो चले। अरे गॉड्स की ब्लेसिंग्स तो सच में कमाल है। हमने उस बड़े सांप को हरा दिया। हम जीत गए। अपनी जादुई शक्ति से हम यहाँ से अगले फ्लोर पर जा सकते हैं, लेकिन अगर हम सब ने इसे एक साथ नहीं छुआ तो कोई पीछे छूट सकता है। क्या सच में? इस तरह जा सकते हैं ना? सुई को भी जाना है। ठीक है तो चलो। ये तो फिर से डंजन जैसी जगह आ गई है, लेकिन ये कुछ ज्यादा ही बड़ी जगह नहीं है। ये रास्ता आगे और खुलता है। वहां से? चलो देखें। ओह, लगता है ये फ्लोर खास तौर से जायंट मॉन्स्टर्स के लिए बनाया गया है। ओह, तो इसलिए ये जगह इतनी बड़ी है। इन्हें मुझ पर छोड़ दो। इन पहाड़ जैसे मॉन्स्टर्स को ठिकाने लगा के आता हूँ। डोरा-चान, सुई। हाँ, हम कब से चले ही जा रहे हैं। ये जगह साइज में ही नहीं, लंबाई में भी बहुत बड़ी है। ओए, अब मुझे भूख लग रही है। सुई को भी। और मुझे भी। हाँ, तुम सबने इतनी मेहनत जो की है। ओ,